बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं आपके लिए लेकर आए जी शॉर्ट वीडियो में बेहतरीन सा फ्रिज। ये देखें, चार डोर वाला ये फ्रिज पेल का फ्रिज है और बिल्कुल जो है वो साफ सुथरा कली पैक फ्रिज। अंदर खोल के कंडीशन दिखाता हूँ जी। ये देखें जी, बेहतरीन अंदर की कंडीशन, ठीक है। साइडें देखें, रबड़ें देखें, बिल्कुल वीआईपी। और नीचे की कंडीशन में आपको दिखाता हूँ जी। ये देखें वीआईपी ये फ्रिज है। और अगर मैं लोकेशन की बात करूं तो शेर शाह सुपर जर्नल गोदाम में बिलाल अवान की ये शॉप है जी। यहाँ पर इनका नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और बायो में से आप लोग नंबर निकालते हैं। बायो वाला जो है वो वीडियो बनाने वाले का नंबर होता है, दुकान वाले का नंबर होता है। डिस्क्रिप्शन में नीचे देखें नंबर जो लिखा हुआ है, उस पर रब्ता करें ऑनलाइन पूरे पाकिस्तान में। और इस फ्रिज के साथ आपको एक टेबलेट फ्री मिलेगा।